लेकर आ रहे हैं अजमेर में। इसमें हम लोगों ने एक ट्रेड फेयर को ऑर्गेनाइज़ किया है। ट्रेड फेयर में हम लोगों ने अभी तक जो कॉन्सेप्ट चला आ रहा है, जैसे कि जब पब्लिक वहाँ पर जाती थी तो उनको अभी तक जितने भी मेले लगे हैं या जितनी भी एग्जीबिशंस प्रदर्शनियाँ लगी हैं उनको सब कुछ एक जैसा देखने को मिलता। तो हम लोगों ने उस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल अलग लेवल पर ला करके एक पब्लिक को कुछ नयापन देने की कोशिश की है। जैसे हम लोगों ने यहाँ पर कंपनीज़ के स्टॉल्स को इनवाइट किया है, कंपनीज़ को इनवाइट किया है, कंपनी की स्टॉल्स को यहाँ पर लगवाया है, प्रोडक्ट को डिस्प्ले के लिए लगवाया है। हम लोगों ने यहाँ पर पब्लिक के मनोरंजन के लिए डेली एक लाइव म्यूज़िकल बैंड रखा है जो कि पब्लिक को एंटरटेन करेगा। हम लोगों ने सेल्फ़ी कॉम्पिटिशन, सेल्फ़ी जोन, टिकटॉक जोन, इस तरह की कई सारी चीज़ें रखी है। इसके अलावा हम लोगों ने मतलब हर जगह से चुन करके बेहतरीन प्रोडक्ट्स यहाँ पर लोगों के लिए लेकर आए हैं ताकि जब पब्लिक यहाँ पर आए तो वो कुछ नया देखने को मिले, उनको कुछ नया पाए। झूलों में भी हम लोगों ने काफ़ी अच्छी वैरायटी यहाँ पर लगाए हैं ताकि जब बच्चे एक एग्ज़ाम के अपने प्रेशर को यहाँ पर कम कर सकें, उसको यहाँ पर आकर के एंटरटेन महसूस कर सकें। हम लोगों ने यहाँ पर सेल्फ़ी पॉइंट्स बनाए ताकि आजकल की जो जनरेशन है, जो युवा हैं, वो अपनी यहाँ पर सेल्फ़ी बना सकें या फिर टिकटॉक जोन को आकर के टिकटॉक जोन में टिकटॉक वीडियोस बना करके अपने आप को एक एंटरटेन कर सकें। कुछ खाने पीने के लिए भी हम लोगों ने यहाँ पर एक बेहतरीन क्वालिटी में एक फूड कोर्ट यहाँ पर लगाया है ताकि पब्लिक जब घर से निकले तो एक पूरा पक्का एंटरटेन अपना समय, जितना भी टाइम वो एग्जीबिशन में रहें, अपने आप को एक एंटरटेनमेंट के माहौल में महसूस करें। जैसे कि म्यूज़िकल इवेंट हम लोगों ने रखे हैं, एंकर एक्टिविटीज़ रखी है। और जब भी ये मेरा दावा है कि जब पब्लिक वहाँ पर आएगी तो 100% अपने आप को एक एंटरटेनमेंट वाले माहौल में पाएगी, एक अच्छा नया एटमॉस्फेयर उनको मिलेगा। और जब वो घर जाएंगे तो मतलब वो इस एग्जीबिशन को याद रखेंगे कि हाँ, हम लोगों ने कुछ नया देखने को मिला है, कुछ नया पाया है हम लोगों ने। अजमेर शहर के लिए कि पहली सौगात है ये? जी हाँ, और अब हम इसको हमारी कोशिश यही है कि हम इसको कंटिन्यू भी रखेंगे, ठीक है। बट हम लोग इसमें पब्लिक के व्यूज़ भी लेंगे। हम लोगों ने यहाँ पर एक हेल्प डेस्क बनाई है जहाँ पर कि पब्लिक अपने व्यूज़ देख सकती है कि यहाँ पर उनको क्या कमियाँ देखने को मिली या उन्होंने क्या यहाँ पर नया पाया और या फिर क्या इम्प्रूवमेंट होने चाहिए, ताकि हम अगली बार जब उनके सामने आएँ तो उनको उस अपनी कमियों को दूर कर पाए, ठीक है, जैसी पब्लिक की अपेक्षाओं पे खरे उतरे। एग्जीबिशन कब से चालू होगी आपकी? 29 फरवरी से 9 मार्च तक आज़ाद पार्क में। पब्लिक आने वाली पब्लिक के लिए एक ही छत पे सारा सामान मिलेगा? सभी चीज़ें सुई से लेके कार तक की हर व्यवस्था वहाँ पर है, जो भी पब्लिक खरीदना चाहे। काफ़ी ब्रांड्स को हम लोगों ने यहाँ पे इनवाइट किया है, जैसे स्लीपवेल है, IFB है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड्स है, काफ़ी सारे ब्रांड्स को हम लोगों ने वहाँ पर इनवाइट किया है। पब्लिक की सुविधा के लिए पब्लिक जैसे कोई अभी डिस्काउंट वगैरह भी किसी चीज़ का या कोई सभी चीज़ हम लोगों ने पब्लिक के लिए यहाँ पर स्कूलों में हम लोगों ने डिस्काउंट कूपन्स डिस्ट्रीब्यूट करवा रहे हैं ताकि बच्चों को जब वो यहाँ पर आएँ तो झूलों पे डिस्काउंट कूपन, मतलब कई सारे एक लकी ड्रॉ कॉम्पिटिशन्स और सेल्फी कॉम्पिटिशन, डेली लकी ड्रॉ, वहाँ पर पब्लिक को गेम्स खिलाना और अलग अलग तरीके के प्राइजेस देना, ये सब मतलब पब्लिक का फुल एक एंटरटेनमेंट है। अगर वो एक बार घर से निकल रहा है और हमारी एग्जीबिशन में आ रहा है तो अपने आप को एक एंटरटेन करके ही घर जाएगा। एग्जीबिशन की तैयारी पूरी हो चुकी है? जी बिल्कुल। मेरा सभी अजमेर वासियों से ये निवेदन है कि एक बार ज़रूर इस एग्जीबिशन में पधारें और अपने आप एक नया अनुभव महसूस करेंगे, ये मेरा दावा है। आपका गुड नेम सर? हेमंत जैन, क्रिएशन इवेंट्स, अजमेर। हाँ भैया। हम तो स्कूल गए हुए थे, पीछे से 11 बजे 8:30 निकल जाते हम, तो 8:30 से 2 बजे आए तो गेट खुले हुए थे हमारे। तो क्या देखा फिर आपने? मेन गेट देखा, फिर ये अंदर आके देखा, फिर हस्बैंड को फ़ोन किया, फिर वो आए, फिर पड़ोसी को बुलाया, सबको आवाज़ें लगाई, सब आए, फिर हम अंदर गए क्योंकि हमने एक बच्चे को जाने नहीं दिया, अंदर जाने से कोई बैठा हो तो डर लगता है। फिर दोनों पड़ोसी इधर के बुलाए, फिर हम सब अंदर गए तो घर फैला हुआ था। क्या क्या चोरी हुआ है आपके? चोरी कैश गए, चांदी के 2 बिस्किट गए और सोने के टॉप्स हो गए। लगभग पूरा कितने का माल होगा? हाँ 70-80 तो है आराम से। कैश कितना था? कैश गिना हुआ नहीं था हमारे, लगभग होगा 50 के आसपास कैश। और 2 चांदी के सिक्के थे? हाँ 100 ग्राम चांदी थी, 50-50 ग्राम का बिस्किट थे। मामला दर्ज करा दिया आपने? हाँ। कौन से थाने में? अलवर गेट थाने। सीसीटीवी कैमरा में कोई फुटेज वगैरह आया क्या? लगा हुआ है कैमरा? लगा हुआ तो है पास में, पता नहीं फुटेज तो वही बताएंगे ना पुलिस वाले, ठीक है, हमको आइडिया नहीं है। आपका नाम बता दें। गायत्री बजाज, कहाँ है एड्रेस? ये बैंक कॉलोनी A48। फोटो निकालना मना है, ध्यान रखते रहो।
चलते रहो। चलते जाओ भैया मालूम है आराम से होगा कम 18-16 साल करते हैं आप देखो सर बारी में एक बार हाथ में रखवाओ या पीछे सर हाथ में रखो सर मैं ये पास थोड़ा सा लो थैंक यू चलो चलो ये सीढ़ियाँ ध्यान रखना। ज़ायरीनों को माननीय राज्यपाल राजस्थान श्री कलराज मिश्र जी की ओर से इस उर्स के मुबारक मौके पर एक संदेश मैं आप लोगों के बीच में प्रस्तुत कर रहा हूँ। मुझे खुशी है कि सूफ़ी संत हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का 808वां सालाना उर्स अजमेर में मनाया जा रहा है। मैं इस मौके पर प्रदेशवासियों की ओर से चादर पेश कर रहा हूँ। ख्वाजा साहब ने इंसानी मोहब्बत का पैगाम दिया। गरीब और यतीमों की मदद करने के कारण ही उन्हें गरीब नवाज के रूप में जाना जाता है। सालाना उर्स के मुबारक मौके पर मैं प्रदेशवासियों को बधाई देता हूँ। मैं प्रदेश की खुशहाली और समृद्धि के लिए दुआ करता हूँ। ज़ियारत के लिए यहाँ आ रहे ज़ायरीनों और आप सभी को दिली मुबारकबाद। नेक ख्वाहिशात के साथ कलराज मिश्र। बहुत धन्यवाद। क्या है पूरा मामला, क्या जानकारी दी? एक ऋषभ टाक नाम का लड़का है, या जॉन्सगंज में रहता है, नरसिंहपुरा में। तो उसने कोई कल सुबह एक पोस्ट डाली थी अपने व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों को कि भाई जो पाकिस्तानी ज़ायरीन आ रहे हैं इनको नहीं आने देंगे और इस संबंध में अपन इनको रोकने के लिए इकट्ठे होकर कोई प्लानिंग करेंगे। तो किस तरह की प्लानिंग करेंगे? मतलब ऐसा कुछ था नहीं, उसने जगह दी थी कि यहाँ पे बड़ बालाजी का मंदिर है ब्यावर रोड पे, यहाँ पे इकट्ठे होने के लिए उसने कहा था। मगर इसने जिन जिन अपने दोस्तों को मैसेज किया, दोस्त वगैरह नहीं आए, ये खुद ही वहाँ पे आया था और टेलीफोन पर अनावश्यक रूप से धार्मिक उन्माद उत्पन्न करने का प्रयास कर रहा था और वैमनस्य उत्पन्न कर रहा था, जिस पर इसको कल गिरफ्तार किया, इस मुकदमा दर्ज किया, जाँच जारी है इसमें। हाँ सर, कौन सी कंपनी है, किस तरह का काम करते हो आप, कितने अकाउंट से कितने पैसे निकल गए? हमारी कंपनी TSI है जो SBI वगैरह के मेंटेनेंस का पूरा काम देखती है, जिसमें हमारे SBI के अजमेर में, लोकल अजमेर में 20 से 25 ATM लगे हुए हैं। बाकी बाहर के अजमेर डिस्ट्रिक्ट में पूरे में लगे हुए हैं, जिसमें अपने अजमेर डिस्ट्रिक्ट में जो कम से कम 8 से 10 ATM में ऐसे फ्रॉड हुए हैं, जिसमें से कस्टमर ने पैसा निकाला और ऑनलाइन कंप्लेंट दर्ज कराई, उसमें एरर जनरेट करके मशीन के हार्डवेयर में छेड़छाड़ करके, और उसके बाद बैंक ने भी एरर चेक करके और कस्टमर को वापस से रिफ़ंड कर दिया। ऐसे करके अजमेर में 13,74,000 का केस हुआ है, जिसमें से अभी हमने SP ऑफिस में FIR दी थी, जिसमें से उन्होंने अभी सारे थानों में सर्कुलेट कर दी जो भी ATM के जो थाने लग रहे हैं, जिसमें से अभी अलवर गेट पे मुकदमा दर्ज हो गया है। बाकी सिविल लाइन और कोतवाली, रामगंज, आदर्श नगर में भी आज कॉल आया है, तो वहाँ पे भी अभी जाना है मुकदमा दर्ज कराने के लिए। कितने ट्रांजैक्शन हुए और टोटल 148 ट्रांजैक्शन हुए हैं नवंबर से लेके अभी तक के, जिसमें से टोटल अमाउंट 13,74,000 रुपये निकल चुका है। कैसे निकालते हैं? अलग अलग ये एक ही कार्ड से करते हैं, ATM में मोस्टली एक ही कार्ड यूज़ कर रहे हैं। कार्ड तो अलग अलग है, पर ज़्यादातर जैसे 3-4 ट्रांजैक्शन उन्होंने एक कार्ड से करा, फिर 4-5 ट्रांजैक्शन एक कार्ड से करा, ऐसे करके इन्होंने अलग अलग कार्ड से ट्रांजैक्शन किए हैं। कोई फुटेज वगैरह भी दी है? फुटेज है, फुटेज एक्चुअली वो उन्होंने ऑनलाइन पुल की है, जो वो अभी जयपुर ऑफिस में उन्होंने प्रिंट निकाला हुआ है, जो अभी रिक्वायरमेंट होगी पुलिस की, तो मैंने मंगवाया हुआ है, तो वो जयपुर ऑफिस से आज शाम तक आ जाएगी या कल सुबह तक आ जाएगी। कैसे, मतलब ये कब से कब तक का ये नवंबर 2019 से चल रहा है ये अभी फ्रॉड का। इतना लेट कैसे? अभी इसमें देखो उस समय काफ़ी इतना टाइम तो क्या है, स्टार्टिंग में बैंक कंपनी को भी पता नहीं चल पाया था, फिर बाद में जैसे बैंक ने बताया ना कि ये इतना केस डेबिट हुआ है हमारे अकाउंट से और इतना केस आपके अकाउंट से गया, तब जाके फिर वो आए और उन्होंने चेक किया, मशीन के एरर्स, लॉग्स वगैरह सब चेक किए, तब जाके सारी फाइलें इकट्ठी करी, सारे ट्रांजैक्शन इकट्ठे किए, तो उसमें टाइम लग गया थोड़ा। और उसके बाद में फिर
यहाँ पे एसपी साहब से आए थे मीटिंग के लिए 2 बार, तो एसपी साहब बिजी थे कहीं किसी काम को लेके। फिर अभी फरवरी में मीटिंग हुई थी एसपी साहब से, तो वहाँ पे एक FIR हमने लिख के दी थी एसपी। मेरा नाम रवि कुमार है, मैं TSI कंपनी में काम करता हूँ। मेरा सब कुछ सोना ले गया, मेरा पीतल का सामान ले गया। एक मेरी वो कामड़ थी भी नहीं कि नहीं 18-19 की बाल ले गया। पेड़ डबल बेड की ले आया ही था मेरा लड़का के मम्मी तुम ओढ़ना, वो ले गया। घड़ी ले गया, एक वो टेबरी कार्ड ले गया। सोने में क्या क्या ले गया? सोना में तो बतायो ना आपने, सोना में मेरे 3.5 तोला को गया सब कुछ। आधा किला की कणक थी, 1.5 पा की पाजेब मेरी, ये सब कुछ चले गया। और चांदी में? चांदी में यही तो बता रही हूँ ना आपने। कितना माल गया था? कह रही हूँ ना आपको, बता दिया मैंने। अब माल देख लो तुम, 1.5 लाख का ऐसे है। कैश कितना था? कैश तो 11,000। मैं तो झूठ नहीं बोलूँगा भाई साहब, बेकार। कहाँ गए हुए थे आप? मैं नीचे ही उतरी थी सामान लेने के लिए। अच्छा। सामान, घर का सामान तो लेना ही पड़ता है ना। ताला की घटना थी? दिन में हुई चोरी? नहीं, शाम को लगभग 6:15 जी के 7 के बीच में चोरी हुई। 7 बजे तो मैं 7:15 बजे तो घर पे ही आ गई बाकी। अच्छा, इतना ही टाइम लग गया, फटाफट करिया कोई काम करिया। मामला दर्ज करा दिया? हाँ करा तो दिया, इसमें ही कराया, यहाँ उसरी गेट में। हाँ हाँ, उसरी गेट कंचन देवी। कहाँ रहते हैं? मैं यहीं रहती हूँ। एड्रेस क्या है? डगी बाजार है। ठीक है। सेलिब्रेशन खुशियों का। Ladies, gents and children, get ready for fun, food and full-on masti with shopping at Rajasthan Mega Shopping Carnival 2020 at Azad Park from 29th Feb to 9th March. Wide range of national and international products, clothes, ornaments, cosmetics, FMCGs, decorative items, foot mats, carpets, exclusive furniture, electronic items, health and fitness products and much more. Celebration खुशियों का। किस तरह की सुविधाएं आप देंगे? सर यहाँ पे कोई भी आए, इक्विपमेंट सारे हम देंगे उनको। अगर क्रिकेट खेलना आते तो क्रिकेट से रिलेटेड, फुटबॉल खेलना आते तो फुटबॉल से रिलेटेड। ये एकदम सेफ एनवायरनमेंट है। इटालियन ग्रास हमने यूज़ करी है, जिसके अंदर अगर आप गिरते हैं लगती है, मतलब बिल्कुल नहीं लगेगी, इंजरी फ्री है। और फर्स्ट एड किट और सब सब कुछ हम प्रोवाइड करेंगे आपको। एंड अगर आप यहाँ पे खेलते हैं रात में तो यहाँ पे हमने फ्लड लाइट्स का प्रोविज़न रखा है। आप मतलब मिल्की लाइट्स कहेंगे जिन्हें, उस लाइट्स के अंदर आप खेल सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम इन द विजन। अर्पित सर, हमने स्ट्राइक द टर्फ नाम से एक टर्फ ओपन किया। ये मल्टी स्पोर्ट टर्फ है। आप यहाँ बेसिकली क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी पर हार्ली बेसिस पे चार्जेस पे आप यहाँ खेल सकते हैं। क्या उद्देश्य है सर? एक देखिए, अजमेर में आज आप नॉर्मल लाइफ का ही किसी की भी लाइफ लेंगे, इतना बिजी हो गया शेड्यूल कि इंसान को खेलने की जगह नहीं मिलती है। तो ये छोटे एरिया में एक प्लेइंग एरिया है जहाँ आपको मोस्टली डिस्टर्बेंस भी नहीं है, प्लस आप कोई सा भी गेम खेलते हो तो आपका बॉल बाहर जाने का चांसेस भी नहीं है। तो आप एक छोटे से एरिया में अच्छा एंजॉयमेंट कर सकते हैं, प्लस आपका फिजिकल एक्टिविटी हो सकता है। ये 24/7 है, तो आप आपके बिजनेस से फ्री होके भी रात को 8 बजे 9 बजे आराम से खेल सकते हैं। आपका नाम? सुधांशु। उत्तर पश्चिम रेलवे मजदूर संघ की ये बहुत ही अनोखी पहल है। ये कई साल से ब्लड डोनेशन कैंप चला रहे हैं। आज भी आप देख रहे हैं कि काफ़ी इसमें लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। इन्होंने लोकल जो बेस्ट हॉस्पिटल्स हैं उनके साथ टाई अप किया हुआ है। मित्तल, छत्रपाल, जेएलएन और जयपुर की भी जो दुर्लभ हॉस्पिटल है, बेस्ट हॉस्पिटल है, वो भी आए हुए हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और ये काफ़ी नोबल और नेक काम है। ये इंश्योर करता है कि कभी भी हमारे कर्मचारियों को अगर ब्लड की ज़रूरत हो तो उसकी कमी ना हो। इसके साथ साथ ये रेगुलर स्वास्थ्य जांच भी कर रहे हैं, बीपी और भी ब्लड टेस्ट वगैरह करवा रहे हैं। काफ़ी अच्छी पहल है। और